दोस्तों, बहुत लोगों के मन में ये चलता है कि जैसे बहुत से अभी जब वीडियो वगैरह डालते हैं तो उसमें जो एक साउंड इफेक्ट होता है जो फनी वाला, वो कहाँ से लाएं, क्या करें, कैसे डालें, वो सबके मन में ये होता है ना, वो भी फ्री में। तो और बिना विदाउट कॉपीराइट के, जब हम लोग बहुत से म्यूजिक वगैरह डाल देने से कॉपीराइट वगैरह हो जाता है ना, तो वैसे ही कुछ एक नया फीचर्स है जो कि मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। जैसे हम लोग कुछ ही फनी वीडियो बनाए या कॉमेडी वीडियो बनाए, उसमें एक कॉमेडी वाला साउंड इफेक्ट होता है ना, वो वाला कहाँ से डाउनलोड करें जो हम लोग अगर लगाएं तो वो फ्री रहे, कॉपीराइट इशू ना आए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कैसे आप लोग रील शूट करो या फिर वीडियो बनाओ, उन सब में ये मतलब कॉमेडी, अगर कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो वो साउंड इफेक्ट कहाँ से लाएं जो बिना कॉपीराइट के हम लोग यूज कर सकते हैं। जैसे होता है ना कुछ साउंड इफेक्ट वगैरह जो होता है कॉपीराइट हो जाता है, तो उस टाइप का कोई प्रॉब्लम ना होगा। तो दोस्तों चलिए फिर मैं बताती हूँ इस वीडियो में आप लोगों को कि कैसे आप लोग बिना कॉपीराइट के साउंड इफेक्ट वगैरह जो फनी वगैरह होता है वो कैसे आप लोग यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग आएंगे अपना जो क्रोम ब्राउज़र, या फिर आप लोग जो क्रोम ब्राउज़र होगा या फिर गूगल होगा, दोनों में से कोई सा भी आप लोग कर लीजिएगा, दोनों से ही हो जाती है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते। तो अभी फ़िलहाल मैं चलती हूँ अपने गूगल पे। यहाँ पे सर्च करना होगा हम लोगों को माई इंस्टेंस। तो अभी मैं यहाँ पे माई इंस्टेंस ये सर्च करती हूँ। देखिए मैंने माई इंस्टेंस सर्च कर लिया और यहाँ पे जो पहला रहेगा ना, पहला जो आएगा वही वाला रहेगा। तो फिर पहला वाला हम लोगों ने टच कर दिया। यहाँ से बहुत सारे अभी रेड बटन टाइप से आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। मैं स्क्रीनशॉट मतलब कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा दूँगी, वहीं पे आप लोग देख लीजिएगा। जैसे बहुत सारे डॉट आ जाते हैं, रेड ग्रीन ब्राउन ब्लैक ऐसे आते हैं। तो जैसे अभी सुनिएगा, अभी मैं अभी लगाती हूँ, जैसे उसमें क्लिक करिएगा, देखिए इस टाइप से रेड आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। ऐसे फनी वगैरह जो होता है ना, वो भी फा वाला लगाया तो ये फनी वाला है। तो बहुत सारे ऐसे इसमें साउंड इफेक्ट है जो कि आप लोग यूज कर सकते हैं अपने कॉमेडी वीडियो, या फिर ये देख सकते हैं इस टाइप के जो है ना। अब आप लोग बोले कि ये वाला जो ये कहाँ से हम लोग डाउनलोड करें, वो भी फ्री में। तो यहीं से सब कुछ होगा। जैसे हम लोग यहाँ पे आ गए हैं तो यहाँ पे भी टच करना है ऐसे। तो इसके नीचे में आप लोगों को बहुत सारा दिखे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा आप लोगों को, जो कि यहाँ पे मतलब कि डाउनलोड MP3 करके दिया होगा। तो यहीं से आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं एकदम आराम से, मतलब कि फ्री में आप लोग डाउनलोड कर सकते हो और फ्री यूज कर सकते हैं। इसमें कोई चार्जेस वर्जेस नहीं लगते हैं। तो यहाँ पे भी डाउनलोड हो गया है। तो अभी फ़िलहाल हम लोग यहाँ 3 डॉट्स में जा करके यहाँ पे देखेंगे डाउनलोड में कहाँ गया। अभी यहाँ से फिर आप लोग यहाँ से डाउनलोड करने के बाद आप लोग मतलब कि आराम से यूज कर सकते हो। जैसे हम लोग साउंड इफेक्ट वगैरह डालना हो तो जैसे कोई वीडियो हो गया या फिर शॉर्ट्स वगैरह में। फिलहाल अभी यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। बहुत सारे आप लोगों को मिल जाएंगे, कॉमेडी हो या फिर और सारे बहुत ऐसे यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगी। तो फिलहाल अभी यहाँ ओपन करते हैं और साउंड देखिए डाउनलोड हो गया है, तुरंत एकदम इजीली डाउनलोड हो गया। अभी देखिए ये डाउनलोड हो गया है। तो फिर इसे अभी हम लोग जाते हैं। आप लोगों का अगर जैसे कुछ भी होता है ना, मतलब कि कुछ अलग से एक ऐप होता है जिसमें आप लोग वीडियो वगैरह रील्स वगैरह एडिट करते हैं, वहाँ पे जा करके ये साउंड आप लोग ऐड कर सकते हैं आराम से, वो भी फ्री, ना पैसा वैसा कुछ नहीं लगता। ये फ्री में आप लोग ये साउंड इफेक्ट यूज कर सकते हैं। और एक बात, जैसे बहुत सारे ऐसे अलग अलग ऐप होते हैं, जैसे कैप कट होता है, फिर ऐसे बहुत सारे ऐप है ना जिससे हम लोग वीडियो वगैरह एडिट, तो सबका अलग अलग प्रोसेस हो लेता रहता है। तो आप लोग देख लीजिएगा। जैसे हम लोग जैसे यू कट में करते तो डायरेक्ट साउंड इफेक्ट करके जहाँ से लगाना है वहाँ से हम लोग लगा सकते हैं। तो वैसे ही बाकी और ऐप वगैरह रहते हैं ना, उसमें अलग अलग रूल वगैरह रहता है। तो वो आप लोग देख लीजिएगा कैसे। बाकी ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अब तो समझ ही गए होंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।